अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे कॉसोम ई कॉफ सिरप के बारे में, जिसका फॉर्मूला है अमोनियम क्लोराइड, डाइफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड और अमीनोफिलिन। अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टरेंट होता है, यानी ये गर्म बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद देता है। डाइफेनहाइड्रामीन एक एंटी एलर्जिक है जो गले की खारिश, नज़ला, छींक और छबन को कम करता है। अमीनोफिलिन सांस की नालियों को खोलता है ताकि सांस लेने में आसानी हो जाए। ये शरबत खास तौर पर प्रोडक्टिव कॉफ यानी बलगम वाली खांसी में इस्तेमाल होता है। जब सीने में बोझ हो, घरघराहट हो या सांस फूल रहा हो तो ये बलगम ढीला करके निकालता है और फौरी आराम देता है। इसे खाने के बाद लेना बेहतर है ताकि पेट पर बोझ न पड़े, और बच्चों को डॉक्टर के मशवरे के बगैर न दें।